उठ रह गई। इसमें भी अंडा आ गया। इसमें कुछ नहीं, इसमें कुछ नहीं। मैं डाला था। इसमें माशाल्लाह से 3 अंडे आ चुके हैं। अभी तक 3 ही अंडे हैं और एक जो अंडा है वो इस मटकी में आ चुका है। ये सारी अब खालियां हैं। यह है प्रोग्रेस मेरे तोतों की। तो आप देख सकते हैं एक अंडा यहाँ पे और 3 अंडे उधर। ठीक है।